नमस्कार दोस्तों, मैं कृष खंडेलवाल। मेरा एक ही आग्रह रहेगा, आप ये वीडियो पूरा देखें प्लीज़। मेरे लिए पूरा देखना। हैप्पी मकर संक्रांति पहले तो आप सबको। और देख सकते हो पतंगे तो उड़ रही होगी, सबके यहाँ उड़ रही होगी। पर बस एक एक चीज़ की विनती के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। ये वीडियो आगे से आगे शेयर करो। मैं ये बात पूरी क्लियरिटी से बताऊँगा आपको क्या है और क्या नहीं है। देखो फ्रेंड्स, अभी मैं मेरे घर पे हूँ अभी, ठीक है। आप देख सकते हो ऊपर आसमान में पतंग उड़ रही है। पर आपको एक चीज़, आप पतंग उड़ाने के साथ साथ एक चीज़ भूल गए कि उसी आसमान में बहुत सारे कबूतर भी उड़ रहे हैं। मैं आपको पूरा दिखाता हूँ, रुकना। इसी आसमान में देखो, ये इतने सारे कबूतर उड़ रहे हैं आपको, यानी कबूतर कोई भी उड़ने वाला पक्षी उड़ रहे हैं, देख लो फ्रेंड्स। ये इसी धागे की चपेट में आके मरते हैं। हर दिन के बहुत सारे कबूतर पॉल्यूशन से मर जाते हैं, उत्तरायण आती है तो धागे से मर जाते हैं, अलग अलग कारणों से ये मर जाते हैं। और इसका कारण एक ही होता है, अपन लोग, ये है नहीं, ये इसको मारवाड़ी लोग गुच्छा बोलते हैं। ये अपन यहाँ रास्ते में फेंक देते हैं, ना कि इसका कुछ और काम करते हैं। तो मेरा तो अभी ये के लिए मैंने ये वीडियो बना रहा हूँ कि आप पतंग उड़ा रहे हो, नहीं उड़ाओ और अच्छा, नहीं उड़ाते हो और अच्छा, नहीं उड़ाते हो उनके लिए भी और उड़ाते हो उनके लिए भी ये वीडियो बना रहा हूँ मैं। देखो आप क्या करते हो, आपकी पतंग कट जाती है, धागा बहुत लंबा होता है, विटोलने के चक्कर में आप क्या करते हो, उस धागे को तोड़ देते हो। आई एम राइट? मैं सही हूँ ना? ठीक है। अब उस धागे को आप तोड़ रहे हो तो एक काम करो, उस धागे को ऐसा ही गुच्छा बना के फिर उस धागे को एक काम करना, मैं अभी जला देना, लास्ट में जला देने का। कोई भी आसपास धागा दिख रहा है वो भी जला लेने का। आपके आसपास कोई धागा जा रहा है बिन मतलब का, पता है फटी हुई पतंगे, फिर भी उस धागे को इकट्ठा करके जलाओ। आपके एक अच्छाई से कई जानवर बच सकते हैं, जबकि आपकी एक बुराई से भी तो जानवर मरते हैं। आप जानवर बहुत मरते हैं, बिन मतलब मरते हैं। तो मैं एक ही आग्रह कर रहा हूँ कि सब जने एक जैसी, सब सोचते हैं कि हमारे करने से क्या होगा, वो सोचेगा हमारे करने से क्या होगा। पर एक बात बताऊँ, एक के करने से ही सब होता है। जैसे चार्ली चैपलिन है, चार्ली चैपलिन को लोगों ने कहा, जब उसने शो चालू किया तो उसको लोगों ने कहा कि बिना आवाज़ की कोई शो फेमस नहीं होता, कोई शो आगे नहीं बढ़ता। पर आज की तारीख में चार्ली चैपलिन आप चेक कर सकते हैं, मिस्टर बीन, ए मैड मैन, ए मेड मैन, दिमाग से आधा अधूरा, उसका दिमाग पूरा था फिर भी वो ऐसे शो करता। तो है ना, उसका भी इतना बड़ा नाम कर दिया उसने। आज की तारीख में ये दोनों शो बहुत हिट में चल रहे हैं, दोनों कार्टून है जबकि, ठीक है। अब कार्टून है, अब मैं आपको यही बताना चाह रहा हूँ कि भाई आपके एक अच्छाई से जानवर बच सकता है। उसके लिए क्या करना है, एक माचिस लेनी है, माचिस लेके ये माचिस को निकालना है। देख लो फ्रेंड्स, मैंने निकाल लिया। मैं पतंग नहीं उड़ाता, ये सच्चाई है। और मैं कितनी सारी पतंगों के धागे ऐसे के ऐसे जला लेता हूँ लास्ट को शाम को। पर आज मेरा मन क्या हुआ कि मैंने सोचा वीडियो बना लेता हूँ। ये वीडियो सब तक शेयर करना फ्रेंड्स, मेरे लिए, उन जानवरों के लिए, आपके अच्छाई के लिए। अपने अंदर से ह्यूमन बीइंग है, जानवरों को समझ नहीं आता, पर अपन तो ह्यूमन बीइंग है ना फ्रेंड्स, अपन तो समझ ही सकते हैं क्या होता है इन धागों से, क्या होता है इन, क्या नहीं होता। अपन को नहीं पता हो तो अपन कह सकते हैं फ्रेंड्स कि भाई हाँ नहीं, हमको तो पता ही नहीं है। तो देख लो फ्रेंड्स, मैं खुद जलाता हूँ ये धागे। ये फ्रेंड्स, आपकी एक अच्छाई से लाखों इंसानों की जान बचेगी, आपकी एक अच्छाई से लाखों जानवरों की जान बचेगी, आपकी एक अच्छाई से कितने ही जनों की जान बचेगी। थोड़ा बहुत पॉल्यूशन होगा, मेरे को पता है। पॉल्यूशन ना करना हो तो प्लास्टिक के धागे यूज़ मत करो। सबसे ख़ास बात, पॉल्यूशन ना करना हो तो प्लास्टिक के धागे यूज़ मत करो फ्रेंड्स। मेरे लिए, इस देश के लिए फ्रेंड्स, आपकी एक अच्छाई से कितना ही काम हो सकता है। देख लो, एक इतना सारा गुज कितने ही जानवरों को मार देता, पर जलाने से थोड़ा बहुत सारा पॉल्यूशन हुआ। पर इतना पॉल्यूशन तो फैक्ट्रियों से भी, इससे भी ज़्यादा निकल लेता है। तो एक अच्छा ही काम से आपका कितना कुछ हो सकता है। फिर फ्रेंड्स क्या करो, अब आप सोचोगे इसका हम क्या करें जले हुए का,
तो इसको फ्रेंड्स कचरे के डब्बे में फेंकोगे, कोई जानवर नहीं मरेगा। इसको कचरे के डब्बे में लास्ट में फेंक दिया करो। थैंक यू। वीडियो हर इंसान तक शेयर करना, हर इंसान को बोलना कि भाई आप जला दो लास्ट में। ऐसे धागे हों रोड पे भी दिख जाए तो उसको जला लो, या तो जेब में ही माचिस रखो और जला लो ऐसे धागों को, मेरे लिए नहीं तो अपनों के लिए। थैंक यू फ्रेंड्स, मैं क्रिश खंडेलवाल आपके साथ।